हेलो बच्चों। तो बच्चों आज हम लोग पासिंग द पार्सल खेलते हुए गाड़ियों के नाम और उनकी आवाज़ निकालना सीखेंगे। ठीक है, तो आपने गाड़ियाँ तो देखी होंगी बहुत सारी, कौन सी देखी है एक एक करके बताओगे। ट्रेन, बस, हवाई जहाज, एरोप्लेन, बुलेट, अच्छा, और स्कूटर, कार, टेम्पो, हाँ कार हो गई वो, और वैन, चार पहिया ही होते हैं वो, कार, जीप, हाँ, साइकिल। ठीक है, तो मैम देखो क्लैपिंग करेगी, ठीक है, और जब तक मैम क्लैप करेंगी तब तक आपको वो जो डिस्क है ना वो गोल गोल पूरे गोले में उसको पास करना है। और जैसे ही मैम क्लैपिंग जिसके भी ऊपर रोकेंगी मैं एक गाड़ी का नाम लूँगी और उस बच्चे को उसकी गाड़ी जैसे भी आवाज़ करती है वो आवाज़ निकालनी है। ठीक है, और फिर उसको सुन करके सारे बच्चे वही करेंगे। ठीक है, स्टार्ट करें, पास करिए जल्दी जल्दी। कनक, तो आपको आवाज निकालनी है ट्रेन की। और कैसे आवाज करती है ट्रेन? हाँ, तो सारे बच्चे चुक चुक करेंगे। स्टॉप। ठीक है, फिर से स्टार्ट करते हैं। स्टॉप। तो सत्यम, टेम्पो कैसे आवाज करता है? हाँ, ओके, स्टॉप, स्टार्ट, पास करो। हेलीकॉप्टर और एरोप्लेन कैसे आवाज करता है? आंचल, एरोप्लेन कैसे आवाज करता है? कैसे करता है, कैसे उड़ता है? हाँ, ऐसे उड़ता है ना। ओके, स्टार्ट। आदित्य, नितेश, बस कैसे आवाज करती है? नहीं, बस कैसे आवाज करती, कैसे हॉर्न देती है, हॉर्न बजाती है ना, कैसे करती? हाँ, सारे बच्चे हॉर्न बजाएंगे। स्टॉप, पास करिए। तो वर्तिका, बुलेट देखी है किसी ने? बुलेट कैसे आवाज करती है? कैसे करती है? तुम लोग गाना तो बहुत गाते हो बुलेट वाला, तो कैसे आवाज करती है बुलेट? नहीं, नो नो, नहीं, दुब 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 कैसे करती है? स्टॉप, फिर से पास करिए। कार कैसे आवाज करती है? कार कैसे हॉर्न देती है? हाँ, कैसे करती है? स्टॉप, मजा आई सबको? हाँ, तो आज कल मैं आपसे फिर से पूछूंगी आपको और भी सारे गाड़ियों की आवाज और उनके नाम बताने हैं। ठीक है, जो भी आने जाने के साधन है वो सब बताने हैं। अच्छा, एक चीज और बता दो कि एरोप्लेन कहाँ उड़ता है? आसमान में उड़ता है ना। और ये कार, बस, ट्रक ये कहाँ चलते हैं? रोड पे। और नाव कहाँ चलती है? ओके, वेरी गुड।